Welcome everyone. Today we are going to discuss decision tree. Decision tree, you know, I believe I went through last year's question paper management optional. So it is very highly expected in 2023 or 24. You must expect a question on decision tree, and generally UPSC has 15 to 20 marks questions on this topic. This is management optional. It should be civil services examination, right? Civil services examination 2024 and beyond, management optional. I'm Sudhir Kumar, right? I have 6 to 7 years of teaching experience. I've been teaching management optional, statics optional, and GS3 at Rukman IAS. And if you want to, what my idea today is, I will discuss some PYQs. PYQs on this decision tree. I will tell you the theory, what is the theory behind it, and I will take a more difficult question. So if you remember in the yesterday's lecture on the Walk Talk toy company, that was a very difficult question. I believe you will go through that. And today I will also take another difficult question, but I will also discuss two PYQs from management optional PYQs. Right. Before that, some logistic. let's say if you guys are preparing for management optional, you can enroll from here. This is you go to Lukman IAS page. Courses and admissions, you'll find management optional. Okay, here we are offering both online and offline program, right? Starting from 13th of June. Don't worry about timing. Here you can enroll if you want to see our results. Okay, and these are not fake results, right? These are the real results. I have put a lot of hard work behind them, and there are few more results like rank 55 and many beyond. This is you can find answer script here. You can also get study material, right? And if you want video course, test series, everything you can enroll from here. If you have to go to test series, public administration mock test series, management test series, right? From here you will find it. And that's what I have to say. Just a minute. In any, you know, these are the features of the course. Okay, the short, you want to know about me, you will find information about me here. 7 years of experience. I am a PGDM from Hemlock. No, if I can say, I consistently scored well in management optional. Okay, but still that could not. All this is fine. I want to assure you, you know, once you join our course, you will get the best guidance. You know, in fact, we will teach you something even beyond than UPSC, right? We will teach you so rigorously. And there are some other, people who are teaching management, but I don't know what they teach. They are teaching for GRF or some, examination. So it is all you have to decide. But yes, I can assure you that if you're looking for management optional, you're at the right place. Let's see this question. Somebody posted in the comment that they want me to discuss this question on from previous year's question. Just a minute, why it is not opening? Yeah, yes, now it is fine. This is question number 12C. Question number 12C, 2012. And it is a question on decision tree. It is from the Black Gold oil field. Let me see if I have the PDF. Yes, Black Gold oil field company. And from that, you can solve it. It's a very wonderful question. If you can solve, it is 30 marker. Nowadays, 30 marker. If you can solve question like this, you must congratulate yourself. Let's see what the question says. The Black Gold oil field company had recently acquired rights to a new potential source of natural oil in the Bay of Bengal. Fine. The current market value of these rights is 900 crore. It's a public property, right? If you want to explore there, that right is 900 crore. However, if there is natural oil at the site, it is estimated to be worth 8,000. So probability there, right? If somebody said, okay, in this area, let's say Krishna Godavari Basin, oil is fine. But at that particular basin, what is the probability? If the probability is high, then you would like to try to, exploit the oil, and you will see the worth. So here the worth is how much? 8,000 crore. So two numbers are very clear. 900 crore is the
price of rights and 800 crore is the worth of that oil. Okay. In this case, the company would have to pay 1000 crore in drilling cost. Yes. Let's say finally 8000 milega, lekin drilling cost karna padega na. So that is 1000 crore. The company believes that there is a 0.25 probability of probability that the proposed drilling site will actually have the natural oil reserve. Okay, wonderful. Alternatively, the company can pay 300 crore first for carry out the seismic survey at the proposed drilling site. Historically, then they say, historically, if the seismic survey produces a favorable result, there is a 0.05. So let's say seismic survey says the result is favorable, but even then it is not sure, right? Okay, the oil will be there. You know the Bayes, I cannot explain the Bayes theorem here, but I'm assuming you know the Bayes. Let's say survey is favorable. Then also there might be oil or there might not be oil. Let's say this is favorable and this is O dash means no oil. So both condition can be there. So what the question is saying, if the produces a favorable survey, then the result is 0.5 in the oil. So iska value kitna ho jayega, iska automatically bhi 0.5 ho jayega. Survey is favorable and there is no oil. Theek hai? Okay. However, if the seismic survey produces an unfavorable result, there is only 0.4 probability of hitting oil. Fine. Okay. So indirectly what they are saying, unfavorable bola hai. So oil, F dash means unfavorable. So oil milne ki probability kya hai? 0.14. So this indirectly implies that F dash given O dash will be 1 minus 0.14, that is 0.86. See, ye aapke mind mein with practice automatically aana chahiye. I'm going, you know, gradually, but in examination scenario, you have to be very, very fast. Aapko turant number likhna hai ye, aur ye question already set hota hai. See, UPSC mein aapko pata hai kis tarah question aana hai. So, is tarah question you practice 3-4 and you should be at ease. Jo kal question kiya tha, discuss kiya tha, that walk talk wala walk kar loge, to koi problem hi nahi hai. In fact, I can say for next 5 years, you would be able to solve any question from decision tree. Then what they are saying, the probability of an unfavorable survey when the oil is present is 0.8. The probability of a favorable seismic survey when the oil is present at the drilling site is 0.4. What is the optimal decision strategy using economic monetary value? Economic monetary value, same. Yani jo backward induction karte ho, sorry, backward induction, just dynamic priming karte ho, aap payoff likhte ho, fir usko piche ki taraf laate ho, jaise ki aap decision tree mein karte ho. तो इसमें क्या आपको क्वेश्चन पढ़ के समझ में आ रहा है कि देर माइट बी टू ऑप्शन, या तो सीधे ड्रिलिंग करके ले जाओगे और इधर यू विल गो फॉर सर्वे. सो लेट मी मेक द यू नो लेट मी मेक द नॉट मेक लेट मी यू नो इनकरेज यू हाउ टू मेक डिसीजन ट्री. सो आपको क्या क्या समझ में आया, पहले आप सी इन द यस्टरडेज क्लास वी ऑलरेडी डिस्कस व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डिसीजन नोड एंड नेचर नोड. तो एक में क्या हो सकता है, सर्वे हो सकता है, राइट. दूसरे केस में क्या हो सकता है, नो सर्वे. नो सर्वे यानी यू आर गोइंग फॉर डायरेक्टली फॉर ड्रिल. लेट से यू वेंट फॉर सर्वे, देन व्हाट कैन हैपन, दिस इज नेचर, यू नो दिस इज डिसीजन मोड, दिस इज हियर यू विल डिसाइड वेदर टू गो फॉर सर्वे नो, हियर इट इज नेचर. लेट से यू वेंट फॉर सर्वे, तो सर्वे माइट बी फेवरेबल और अनफेवरेबल, राइट. व्हेन इट इज फेवरेबल, व्हेन इट इज फेवरेबल, देन अगेन देयर माइट बी टू कंडीशंस, देन अगेन इट इज नेचर दैट द सर्वे इज फेवरेबल, देयर माइट बी ऑयल. तो वही तो क्वेश्चन में दिया है, सर्वे इज फेवरेबल एंड देर इज ऑयल. तो यदि वैसा कंडीशन है, और ऐसा भी हो सकता है कि सर्वे इज फेवरेबल एंड देर इज नो ऑयल. ओके, तो लेट मी सी बोथ थिंग्स. अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे क्वेश्चन नहीं करना है, केवल नंबर फिल करने हैं. इसी तरह यहाँ भी होगा, ड्रिल वाले में क्या होगा, लेट्स से हियर आल्सो यू नो द इट इज अनफेवरेबल. Here also you will have two cases, that probability survey is unfavorable, but still then there can be oil, right? And survey is unfavorable and there is no oil. Okay, so iski dono ki probability aapko likhna padega. Aur maan lijiye if you are going for no drill, fir aap kya karoge, tab to seedha hai ki aapke do cases banenge, oil or नो ऑयल. तो
then what do you do in decision tree? You simply write the values of this probability और जो पे ऑफ्स हैं वो आप लिखते हो. क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? सो लेट्स से पहले तो फर्स्ट वी नीड दिस प्रॉबलिटीज, राइट, कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस प्रॉबलिटीज. सो वी नीड द वैल्यू ऑफ प्रॉबलिटी ऑफ फेवरेबल अनफेवरेबल. सो लेट मी सी व्हाट द प्रॉबलिटीज आर गिवन. द प्रॉबलिटी ऑफ ऑयल इज गिवन हाउ मच? 0.25 इन द सेकेंड और थर्ड लाइन. ओके, वैल्यूज भी लिख लेते हैं. मार्केट वैल्यू ऑफ राइट्स कितना था? 900. ऑयल वर्थ 8000, ऑल इन करोड़, राइट. ड्रिल कॉस्ट वॉज 1000. ओके, लेट मी राइट इट वंस अगेन. 1000. एंड सीस्मिक सर्वे कॉस्ट वॉज 300. ठीक है, वंस यू हैव रेड दिस क्वेश्चन यू विल अंडरस्टैंड इट. उसके बाद द कंपनी बिलीव्स देयर इज ए 0.25 प्रॉबर्टी दैट द प्रपोज ड्रिलिंग साइट एक्चुअली हिट द नेचुरल. सो ऑयल की प्रॉबर्टी कितना हो गया? 0.25. तो ऑयल नहीं मिलने की प्रॉबर्टी, सो ओ मीन्स ऑयल. लेट मी ऑल्सो राइट द रिप्रेजेंटेशन. ओ इज इक्वल टू ऑयल एंड ओ डैश मीन्स नो ऑयल. ओके, सिमिलरली सो इट विल बी हाउ मच? 1 माइनस 0.25, इट विल बी 0.75. फाइन. नाउ द व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ, नाउ दे से इफ द सर्वे प्रोड्यूसेस ए फेवरेबल रिजल्ट, हिस्टोरिकली इफ द सर्वे प्रोड्यूसेस ए फेवरेबल रिजल्ट देर इज 0.5 प्रोबेबिलिटी ऑफ हिटिंग ऑयल एट दैट साइट. सो दिस मीन्स व्हाट दे आर सेइंग दैट फेवरेबल सर्वे इज गिवन. सो ऑयल हिट करने की प्रॉबिलिटी कितना है? 0.5 है. सो वॉट दिस इम्प्लाइज? दिस इम्प्लाइज एज वेल प्रॉबिलिटी ऑफ फेवरेबल सर्वे है, ऑयल नहीं है. ओके, लेट मी राइट इट. हाउ टू राइट इट? कहाँ लिखे हैं? सो वॉट आई विल डू लाइक दिस. प्रॉबिलिटी ऑफ सर्वे इज फेवरेबल एंड ऑयल नहीं है, इसकी प्रॉबिलिटी होगी अगेन 0.5, यानी 1 माइनस है, जो कि आपको कॉमन. ओके, now this is fine. After that, now they say, however, if the seismic survey produces an unfavorable result, मान लीजिए आप क्या बोल रहे हैं? That it is unfavorable. F dash means F means favorable, like oil. F dash is unfavorable. Then oil मिलने की probability कितना है? 0.14. Okay, 0.14. So what it will say? It will give you. Then this implies probability of survey is unfavorable or oil भी नहीं है, उसकी probability कितना होगा? 0.86. कहीं कट तो नहीं रहा है? हाँ, थोड़ा सा कट गया. So what I will do is equal to 0.86. ठीक है, उधर भी थोड़ा सा कट गया है, but anyway, this is fine. Now ये आपको समझ में आ गया है. Then the probability of an unfavorable survey, or probability diye inhone. Let me use some different color so that space ko judiciously we can use, right? So what they are saying, the probability of an unfavorable survey when no oil is present, probability of an unfavorable, no oil is present, or iski probability, right? Can you see the? क्योंकि अब आपको इतना तो इंडिशन आ गया कि इसमें बेस थ्योरम वगैरह लगाना पड़ेगा. सो उसके लिए आपको दोनों बोथ वेज प्रॉबर्टी चाहिए होती है, नहीं कंडीशनल ऑन एफ और कंडीशनल ऑन ओ. सो नाउ दे आर सेइंग द प्रॉबर्टी ऑफ एन अनफेवरेबल सर्वे, यानी अनफेवरेबल सर्वे व्हेन नो ऑयल इज प्रेजेंट इज 0.8. तो यहाँ से आप क्या ड्राइव कर लोगे? प्रॉबर्टी ऑफ नो ऑयल इज प्रेजेंट और फेवरेबल सर्वे की प्रॉबर्टी क्या होगी? 0.2. ओके, दिस इज फाइन. नाउ the probability of a favorable survey when oil is present. So the एक और probability, probability of oil is present or favorable survey की probability कितना है? 0.6, right? So from here you can write probability of oil present unfavorable survey की probability कितना हो जाएगा? 0.4. okay, the probability of a favorable survey when oil is present is, so this is fine.
नाउ दिस इज दीज आर द क्वेश्चन यू नाउ सी. अब इसमें क्या करना है आपको, आपको ये सब प्रॉबर्टीज चाहिए राइट. आपको चाहिए फेवरेबल की प्रॉबर्टी, अनफेवरेबल की प्रॉबर्टी ऑफ एफ, प्रॉबर्टी ऑफ ओ गिवन एफ. तो ये तो आपको दिया हुआ है राइट. तो दिस इज ऑलरेडी गिवन. सो लेट मी यू द दिस इज 0.5 ओके. एंड एफ प्रॉबर्टी ऑफ एफ ये भी दिया हुआ है. प्रॉबर्टी ऑफ एफ ओ डैस, प्रॉबर्टी ऑफ एफ ओ डैस ये भी 0.5 हो गया राइट. यानी ये आपको प्रॉबर्टी मिल गया. ये वाला देखिए एफ डैस ओ, एफ डैस ओ, एफ डैस ओ भी आपको पता है कितना 0.14 राइट. एफ डैस ओ डैस दिस शुड बी ओ डैस राइट. यानी अनफेवरेबल है और ऑयल भी नहीं है. इसकी प्रॉबर्टी कितना है 0.86. तो ये चारों प्रॉबर्टी तो आपको मिली गया राइट. आपको क्या चाहिए, फेवरेबल की प्रॉबर्टी नहीं चाहिए. फेवरेबल की प्रॉबर्टी आपको डायरेक्ट नहीं दी है, ऑयल की दी हुई है. बट यू नो हु इज स्टॉपिंग यू टू यूज बेस थ्योरम. सो व्हाट यू विल डू टू अप्लाई द बेस थ्योरम, हाउ टू हाउ शुड आई मैनेज द बोर्ड. सी आई डोंट वॉन्ट टू चेंज इट, बट व्हाट आई विल डू, आई विल यूज दिस कलर ओके. And I will try to calculate it here so that you guys can see probability of favorable. I'm applying the Bayes theorem. It will be, bataiye, probability of favorable given oil into probability of oil plus probability of kya favorable oil nahi hai o dash into probability of O dash. ये आपको इफ यू नो दिस यू विल गेट प्रॉबर्टी ऑफ फेवरेबल एंड उसको माइनस कर दो अनफेवरेबल के लिए. इसको बताइए कितना वैल्यू आएगा. प्रॉबर्टी ऑफ एफ ओ कितना है, ये किधर है नहीं 0.6 राइट. दिस इज 0.6. प्रॉबर्टी ऑफ ओ कितना है ऑयल 0.25 ऑलरेडी दिया हुआ है क्वेश्चन में. पहला क्वेश्चन वही था. देन एफ ओ डैस दिस इज गिवन एफ ओ डैस यस 0.2 इंटू ऑयल की नहीं होने की प्रॉबर्टी कितना है 0.75. ये कितना आ गया, दिस विल कम टू बी 1.5 यानी 0.15 तो इधर से आ गया एंड 0.15 इधर से आ गया राइट. तो 0.3 आ गया ओके. सो आपको क्या मिल गया, सो नाउ यू नो दिस, यू विल गेट, यू विल नो दिस इज 0.3. ये कितना हो गया 0.7 हो गया राइट. अब क्या है, अब सिंपल आपको बैकवर्ड इंडक्शन करना है. यू हैव टू पुट द वैल्यूज. सो लेट मी पुट द वैल्यूज एंड टू पुट वैल्यूज व्हाट आई विल डू, आई विल यूज डिफरेंट कलर. सो बताइए व्हाट विल द पे ऑफ ईयर. सपोज यू आर गोइंग फॉर सर्वे, देन इट इज फेवरेबल एंड देन आफ्टर फेवरेबल यू गॉट ऑयल. दिस मीन्स यू गॉट दिस ऑयल वर्थ, दिस मीन्स यू गॉट 8000 रुपीज. बट व्हाट आर योर एक्सपेंडिचर फॉर दैट, यू हैव टू गेट द मार्केट राइट. दैट इज ड्रिलिंग भी करना है, मार्केट राइट भी लेना है और आपको सर्वे भी करना है राइट. तीनों की सर्वे वाला केस है. तो यू विल डू -1000 -900 -300 कितना आ गया ये 1922 5800 ओके. ये आ गया आपका 5800. सेम वे आप यहाँ पे कीजिए इधर. इसमें क्या रहेगा, कॉस्ट तो सेम रहेंगे बट सी व्हाट इज हैपनिंग आफ्टर फेवरेबल सर्वे. सर्वे वाज फेवरेबल एंड यू वेंट फॉर ड्रिलिंग बट यू गॉट नो ऑयल. तो इसमें क्या होगा, आपको 8000 नहीं मिलेगा लेकिन कॉस्ट आपकी सारी इन्वॉल्व होंगी. कॉस्ट कितना है -1000 -900 -300 दैट इज -2200 ओके. सो व्हाट इज -2200 राइट. सो दिस इज फाइन. इसी तरह आप इसका निकाल लोगे. यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे फेवरेबल सर्वे अनफेवरेबल आया ओके. बट सी इवन आफ्टर हैविंग अनफेवरेबल सर्वे यू वेंट फॉर ड्रिलिंग. वाई, बिकॉज यू नो कि सर्वे अनफेवरेबल है, इसका मतलब ये नहीं कि ऑयल नहीं है वहाँ पे. फिर भी ऑयल हो सकता है लेकिन उसकी चांसेस बहुत कम है ओके. सो लेट से यू वेंट, इवन देन यू वेंट, तो आपको मालूम है अनफेवरेबल सर्वे था फिर भी आप ड्रिलिंग के लिए गए तो यू विल गेट ऑयल. और ऑयल मिला तो आपको यानी इसका मतलब 8000 रुपया मिल ही गया राइट. बाकी कॉस्ट तो सेम ही रहेगा, ड्रिलिंग करना पड़ेगा देन मार्केट राइट भी और सर्वे भी. So I think there is no difference. It will again 5800. Fine. Then in this question, what you will do? This part. Again, everything will be same, but except
आपका यहाँ पे से यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे अनफेवरेबल था और ऑयल नहीं मिला, तो सब कुछ सेम रहेगा, बट यहाँ पे कॉस्ट आपकी, आपको ऑयल नहीं मिलेगा लेकिन कॉस्ट आपके सेम रहेंगे, जैसे इस वाले केस में था -200. फाइन. नाउ लेट्स से थर्ड केस, येलो केस, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस केस. यहाँ पे क्या होगा, यू वेंट फॉर, तो सपोज कीजिए आपको ऑयल मिला, तो ऑयल की वर्थ कितना है 8000. यहाँ पे आपने क्या सेव किया है, ओनली सर्वे नहीं किया है, बाकी सब तो सेम है, यू नो मार्केट वैल्यू ऑफ राइट आपको देना पड़ेगा, ड्रिलिंग भी राइट, 1000 माइनस 900 दैट विल बी 6100. यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऑयल नहीं मिलेगा, बाकी सब कॉस्ट रहेंगे, दैट विल बी 1900. ओके, यू नो समबडी माइट से कि जो मार्केट वैल्यू ऑफ राइट है दैट इज ए संक कॉस्ट, उसको इंक्लूड, तो सी आप यहाँ पे कंपेयर कर रहे हो, मान लो आपने सब में संक कॉस्ट इंक्लूड किया है तो डिसीजन मेकिंग में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट. इफ़ यू डोंट एक्सक्लूड इट तो आपके जो EMV हैं वो चेंज हो जाएंगे, लेकिन जो जो फाइनल, सी 3 इज ग्रेटर देन 2, 4 इज ग्रेटर देन 3, राइट. सो यानी क्या होगा, 3-4 बन जाएगा उस केस में, उसमें 2-3 बन जाएगा, लेकिन आपका डिसीजन सेम रहेगा. ओके, नाउ विद दिस, नाउ व्हाट यू हैव टू डू, अब क्या बचा, तो सिंपल उसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है. वैल्यू कैलकुलेट कर लो आप, यहाँ पे कितना आएगा, नाउ यू विल अप्लाई द बैकवर्ड इंडक्शन, तो 5800 इंटू 0.5, इसमें तो थोड़ा सा आई थिंक समबडी शुड पिक कैलकुलेटर, ओके टाइम चला जाएगा. ओके, सो व्हाट आई विल डू, आई थिंक आई हैव द नंबर्स विद मी, सो व्हाट यू कैन डू, दिस नंबर विल कम, इफ यू मल्टीप्लाई 5 58 इंटू 0.5 इंटू दिस, यू विल गेट दिस नंबर 1800. ओके, एंड दिस नंबर विल बी -1080. वाई माइनस, बिकॉज ही 58 का प्रॉबिलिटी बहुत कम है, 0.14 है, लेकिन नेगेटिव वाले का पॉइंट, इसलिए दैट्स वाई इट इज माइनस. ओके, सो उसके बाद सी नाउ व्हाट यू विल डू, दीज आर योर नेचर नोट्स, दीज आर नो डिसीजन, तो यहाँ पे इतना है इतना है, अब उसको फिर आप उससे मल्टीप्लाई करोगे 1800 इंटू 0.3, दिस इंटू 0.7, देन यू विल गेट द वैल्यू हियर, दैट विल बी -126. सो व्हाट इनडायरेक्टली इट इज सेइंग, व्हेन यू गो फॉर सर्वे, सो व्हेन यू कम फ्रॉम बैकवर्ड इंडक्शन, सो इफ यू गो फॉर सर्वे योर EMV एक्सपेक्टेड मॉनिटरी वैल्यू विल बी 216. इन दिस केस इट विल बी 6100 इंटू ऑयल, ऑयल का प्रॉबिलिटी कितना था, ऑयल का प्रॉबिलिटी था यहाँ पे 0.25, यहाँ पे 0.75, राइट. इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, तो यू विल फाइंड द वैल्यू विल बी 100. सो व्हाट यू रियलाइज कि व्हेन यू गो फॉर नो सर्वे, यू गो फॉर डायरेक्ट ड्रिलिंग, योर वैल्यू वुड बी मोर. तो मैंने तो इसको धीरे धीरे एक्सप्लेन किया है, धीरे धीरे राइट, टाइम लेके आपको एग्जाम में थोड़ा सा यू हैव टू गो एट ए स्पीड, बट इफ यू हैव एनी डाउट और एनी क्वेश्चन प्लीज सी इट लुक्स लाइक ओके. इसको यानी वी हैव टू, इसको पूरा कैमरे में लाना है राइट, ऊपर से कट हो रहा है. ओके ओके, सो फाइन. ओके, उसमें आई बिलीव यू कैन से इट नाउ. दिस इज व्हाट इज, इट्स अ वंडरफुल क्वेश्चन, प्रैक्टिस प्रैक्टिस करते रहिए. नाउ वी विल गो टू अनदर क्वेश्चन, वी विल टेक वन मोर UPSC क्वेश्चन. इसमें आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा राइट, दिस PDF ऑल्सो वी यू कैन गेट, यू विल फाइंड दिस PDF इन अवर स्टडी मटेरियल, स्टडी मटेरियल में आपको मिलेगा ये राइट, तो वहाँ से आप ले सकते हो. लेट मी टेक अनदर क्वेश्चन, ये भी डिसीजन मेकिंग का है, दिस इज डिसीजन मेकिंग अंडर सर्टेनिटी, दिस क्वेश्चन अपीयर्ड इन 2015, ठीक है. ओके, सी द इट्स लैंग्वेज इज वेरी लेंथी, बट इनडायरेक्टली व्हाट द क्वेश्चन इज सेइंग, दिस इज क्वेश्चन 2A 2015, देयर 5 प्रोजेक्ट्स. सी UPSC में दो तरह के क्वेश्चन आते हैं डिसीजन मेकिंग पे, सर्टेनिटी एंड अनसर्टेनिटी, उसमें आपका कभी बेस थ्योरम पूछता है, कभी डिसीजन ट्री पूछता है, ओके, और कभी इस तरह के क्वेश्चन पूछता है. सो ये डिसीजन मेकिंग अंडर सर्टेनिटी, इसमें मैक्स मेन लाइक इक्वल लाइक्लीहुड क्राइटेरिया, मैक्स मैक्स एंड रिग्रेट क्राइटेरिया एंड देन हरविच क्राइटेरिया, इस पे आई थिंक दे हैव आस्क्ड ट्वाइस. नाउ व्हाट वी विल डू, लेट्स से ये क्वेश्चन है, ये इसमें आपके पास 5 तरह के प्रोजेक्ट्स हैं, ऑफिस पार्क, ऑफिस बिल्डिंग, सो एंड सो, एंड दीज आर द स्टेट ऑफ नेचर, इंटरेस्ट रेट आपका डिक्लाइन हो सकता है, स्टेबल हो सकता है, इंक्रीज हो सकता है. इफ द इंटरेस्ट रेट इज डिक्लाइनिंग, सो इफ यू गो फॉर ऑफिस पार्क, दिस विल बी योर पे ऑफ, दीज आर पे ऑफ्स. ओके, आई एम नॉट रिटन हियर, बट यू मस्ट नो दीज आर पे ऑफ्स.
So payoff is here. If the interest rate decline, if it is stable, 17, increase is 45. So for five situations, they have given payoffs. Now what they are asking, determine the best investment option using the following criteria. Pehla hai, maximum. Tab kya karoge? Maximum mein kya karta hai? Aapko pehle sabka min min le lo. Sabka min min kya hoga? Iska min ho gaya 5. Iska min ho gaya 15. Idhar ho gaya 10. Idhar 7. Aur idhar 6. Aur usko maximize kar do. Jo bhi value aayega, value kis mein sabse maximum aayega? 15 mein aayega, right? 5, 10, 15. 15, 15 ka means, you will choose 15. 15 means office building. Okay. फिर दूसरा दूसरा क्वेश्चन कहाँ है? जस्ट ए मिनट. ओके, दूसरा क्राइटेरिया है इक्वल लाइक्लीहुड क्राइटेरिया. इक्वल लाइक्लीहुड में क्या करोगे आप? इन तीनों जो स्टेट्स ऑफ नेचर हैं उनका पे ऑफ का वो ले लो एवरेज. मान लीजिए फोर होते, फोर स्टेट्स होते तो आप 1/4 से. इसमें थ्री है तो आप क्या करोगे? 5 प्लस, फर्स्ट के लिए मैं आपको बताता हूँ, 5 प्लस 17 प्लस 45 बाई 3. इसी तरह सेकंड के लिए 15 प्लस 19 प्लस 24 बाई 3. तीनों को यू नो एक फंक्शन बनाओगे, उसमें जिसका भी मैक्सिमम वैल्यू आ रहा है वो आप चेक कर लोगे, राइट? ये सिंपल बच्चों वाला कैलकुलेशन है, ये आप करके देख लेना. इसमें दो का सेम वैल्यू आ रहा है, 67 बाई 3 और 67 बाई 3. किस किस केस में? ऑफिस पार्क में और शॉपिंग सेंटर में, ठीक है? कैलकुलेशन में थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है मिस्टेक हो, बट आई एम श्योर दिस इज करेक्ट आंसर. बट एनी वे देर इज नो प्रॉब्लम इन लॉजिक. थर्ड क्राइटेरिया है हरविच क्राइटेरिया. हर विच क्राइटेरिया में क्या होता है आपके, यू नो दे लुक फॉर कॉफिशेंट ऑफ ऑप्टिमिज्म एंड कॉफिशेंट ऑफ पैसिमिज्म. कॉफिशेंट ऑफ ऑप्टिमिज्म इज 0.3. सो कॉफिशेंट ऑफ पैसिमिज्म वुड बी 1 माइनस 0.3, दैट विल बी 0.7. फाइन. फिर आपको क्या करना है? सिंपल क्वेश्चन है, जो पैसिमिज्म है, कॉफिशेंट ऑफ पैसिमिज्म, उसको सबसे मिनिमम वाले में मल्टीप्लाई करो. जैसे फॉर एग्जाम्पल इसमें 0.5 × 0.3 और मैक्सिमम कितना है? 45. उसमें सी ऑप्टिमिज्म है ना, सॉरी, आपका कॉफिशियंट ऑफ ऑप्टिमिज्म दे रखा है 0.3, तो पैसिमिज्म कितना हो जाएगा? 0.7. तो ऑप्टिमिज्म को आप मैक्सिमम वाले से मल्टीप्लाई करोगे और इसको मिनिमम वाले से, सारे केसेस में. सेकंड केसेस में आप क्या करोगे? 0.3 को आप मल्टीप्लाई करोगे 24 से, 0.7 को मल्टीप्लाई करोगे 15 से. दिस वे यू विल मेक योर फंक्शन. ओके, सो एंड यू विल कैलकुलेट द जिसका मैक्सिमम वैल्यू आ रहा है. आप इसमें देखोगे 17.7 आ रहा है, दैट इज ऑफिस पार्क. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है. सी इस क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टू नो अबाउट सी यूपीएससी के लिए, तो ठीक है, यानी इससे कम. हरविच, यू नो प्रोफेसर हरविच, आई एम नॉट श्योर, यू नो आई एम प्रोनाउंसिंग हिम वेल, बट इज वर्क इन मैथमेटिक्स, राइट? इन गेम थ्योरी, इन डिसीजन मेकिंग, यू नो was a wonderful, wonderful, you know, who is a mathematician, who was a, you know, very fine mathematician, who also became an economist. So I hope sometime, maybe someday you will try to know about his work. So this is what, so I have discussed two questions from your UPSC previous question. If you have any other question, puchna hai, doubt, so aap puch sakte ho comment mein. I will try to solve it. Otherwise, in our study material, in our classes, we will solve all the questions. Right. And now what I will do, I will take one more difficult problem. Wo problem aapke try karo. This problem is much more difficult than what UPSC is asking. And if you can solve that problem, it would be wonderful. Wonderful means wonderful. Okay. Problem kidhar gaya? प्रॉब्लम नहीं है क्या? ओके ओके, ये तो दिस वी ऑलरेडी डिस्कस इन द यस्टरडे. ओके यस, दिस इज द प्रॉब्लम. ओके, आई थिंक यू कैन रीड, एवरीवन कैन रीड इट. थोड़ा ब्लड है. ओके, एके स्टील होल्डिंग कॉर्पोरेशन इज ए प्रोड्यूसर ऑफ फ्लैट रोल्ड कार्बन स्टेनलेस स्टील. सी, मैंने आप क्वेश्चन पढ़ो ना एग्जाम में भी, कभी कभी लेंथली होता है केस स्टडी, तो आपको जो इररिलेवेंट पार्ट है उससे क्विकली स्किम थ्रू होना है. जो मेन कोई पार्ट है उस पर तुरंत आना है. तो दिस इज ए कंपनी विच इन यू नो प्रोड्यूस स्टील एंड सो एंड सो, एंड नाउ एक इज एंगेज इन रिसर्च, ठीक है? द रिसर्च इन्वॉल्व थ्री डिस्टिंक्ट स्टेप. नाउ दिस इज अ फर्स्ट स्टेप. ओके, ईच ऑफ विच मस्ट बी सक्सेसफुल कंप्लीटेड बिफोर द फर्म कैन मेक द इंडिपेंडेंट द कैन इंप्लीमेंट द कॉस्ट सेविंग न्यू प्रोडक्शन प्रोसेस. सो सिंपली क्या है, उसको जो फर्म है उसको अपनी कॉस्ट सेव करने, उसके लिए रिसर्च में इन्वॉल्व किया, बट रिसर्च के थ्री स्टेप्स हैं, वो तीनों कंप्लीट होने चाहिए, अदरवाइज योर प्रोसेस वुड नॉट बी कंप्लीट. देन वॉट दिस इज, what this question says,
If the research is completed successfully, it will save firm $4 million. Big money, $4 million. Unfortunately, there is a chance that one or more of the research step might fail, in which case the project is, you know, worthless, really incomplete. The three steps are done sequentially, you know, one after another, so that the firm knows whether one step was successful before it has to make invest in the next step. Mali ji, apne ek saath invest kar diya, you know, kya fayda uska, right? There are three step process. You step, you make investment, you see, okay, whether this is successful, then only you make investment, right? So that the firm knows whether one step was successful before it has to invest in the next step. Every step has a pointed probability. What is the kidney probability? 0.8 of success, and each step cost 500,000. Okay, big money. The risk of failure in the three steps are uncorrelated with each other. Uncorrelated means they are independent. So we will try to solve this question. Let me pick up, you know, because I have to shuffle between. So what I will do, I will take the question from this booklet and I will switch on to board. Where is board? Board is here. Do you see beauty in this work? So now, yes. So what the question is saying, draw the decision tree for the firm. So isme aap kya karoge? Decision tree, see, aapko, you know, once you have gone through the question, you will realize there are two options with the firm. One is they can go for research or they can not go for research. Let's say, this is the thing. Color is fine. Okay. It is, let's say, research ke liye jata hai. Okay. This is no research. Right. But let's say if you go for research, so what can happen? Let's say you went for sequentially. Pehla step kya ho gaya? Favorable ho gaya. Pehla step successful ho gaya. You know, step one, success. Okay. I'll use the word S. Yeah, step one, failure. Right. Hello, step one successful ho gaya. Phir aap kis pe jaoge? Step two pe jaoge. Phir yahan bhi do cheez ho sakta hai. Okay. Success of 2S. 2 ka failure. You know. Then, yahan bhi aapke do steps ho sakte hai. Kya? 3 ka success, 3 ka failure. Okay. Maan lijiye step 1 failure ho gaya, phir kya hai? Phir to wo fail ho gaya, right? Then, so, ye aapka decision tree ban gaya. Let's say, koi research nahi hai, to phir to, so ye aapka, you know, I have not made it properly, right? Thoda upar taper ho gaya. But logically it is very, very sound. And this is, see, is diagram mein kuch nahi hai. Yadi aap is tarah ke diagram banaoge, you will get full marks. Why? There is logically sound. This is decision mode. This is nature. Right? Yahan pe aisa nahi, yahan pe block bana diya, yahan pe circle lo. No. You have to be careful. Professor will look for whether aapko difference pata hai between node or decision node mein, nature node and decision node mein. So that is important. Okay. Now, ab kya? Isme simple aapko values put karni hai. Let's say, suppose kijiye aapke tino success hota chala gaya, step 1, step 2, step 3 success ho gaya. To kitna saving hai uska? $4 million, right? I think what they said, let me check. It will save the firm $4 million. $4 million. Okay. So, what I will do, I will change the different color. This is $4 million. And cost kitna involved hoga aapka? Har ek step mein kitna involved ho raha hai? In every step they are taking $500,000. Okay, so 3 into 0.5 into 10 to the power 6. This is your, this will be your, I will say, payoff. Right? Yadi maan lijiye failure ho gaya, so what it will be? Phir to kuch nahi, right? Failure to fail. So let me see. Yadi fail ho, see, if it fail, you will not get this money, right? So then it, in that case, you will get only 3 into 0.5 into 10 to the power 6. So this is fine. Now, iska, what do you have to do? Iska expected value nikalna hai. So you have got this number, uska expected value yahan pe nikalna hai. So iska expected value batai kitna aayega?
let me do. Okay, what I will do, you know, see, आपको लॉजिक समझ में आ गया है. See, what you will do, इसका एक्सपेक्टेड वैल्यू यहाँ पे निकालोगे, फिर उसके बाद इस पर्टिकुलर सेकंड स्टेप में आप देखोगे कितना कॉस्ट आ रहा है. सेकंड स्टेप में कितना कॉस्ट आएगा, $500,000 यहाँ का, $5,000 यहाँ का, तो $100,000 यहाँ तक कॉस्ट आ जाएगा, राइट. और फेलियर हो गया तो फिर तो आप एग्जिट कर ही जाओगे. यहाँ पे मान लीजिए स्टेप वन फेल हो गया, फिर भी आप एग्जिट कर जाओगे. आपने कोई रिसर्च नहीं किया तो आपका कितना सेविंग होगा. सी, आप रिसर्च नहीं कर रहे तो कॉस्ट कुछ सेव ही नहीं हुआ ना. यानी सी, आप जब रिसर्च में इन्वॉल्व होते तभी आपका सेविंग आता है. यदि रिसर्च नहीं इन्वॉल्व कर रहे तो दिस मीन्स यू आर मेंटेनिंग स्टेटस को. फाइन, सो दिस इज द लॉजिक. नाउ द ओनली थिंग इज मैथमेटिक्स की, यानी मैथमेटिक्स में नहीं, कैलकुलेशन, वी विल नॉट कॉल इट मैथमेटिक्स. कैलकुलेशन वो आपको करना है और वो आप कर लोगे. बस आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे जो ईवी आएगा, यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड वैल्यू आएगा आफ्टर कैलकुलेटिंग दिस नंबर, उस ईवी में से आपका जितना यहाँ पे एक्सपेंडिचर है उसको माइनस करके और यहाँ पे जितना आपका जो कॉस्ट है उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू लोगे, फिर यहाँ पे ईवी कैलकुलेट करोगे, फिर उस ईवी में से ये एक्सपेंडिचर माइनस करके और यहाँ पे जो कॉस्ट है उसका ईवी लोगे, यहाँ पे एक्सपेक्टेड वैल्यू कैलकुलेट करोगे. तो कैन यू सी, इट इज़ ए काइंड ऑफ, इस तरह चलेगा ये. सो लॉजिक यू हैव अंडरस्टूड. नाउ व्हाट आई विल डू, यू नो, जस्ट टू सेव द टाइम, आई विल शो यू द कैलकुलेशन, क्योंकि इसको खुद कैलकुलेट करने में काफ़ी टाइम निकल जाएगा. ओके, और टाइम को निकलने नहीं देना है, बिकॉज टाइम एक बार निकल गया तो कभी आता नहीं. ओके, सो ओके, नाउ दिस इज व्हाट आई वांट टू शो यू. दिस इज, यू नो, आराम से बैठ के बनाया गया डायग्राम ये. दिस इज एक्सपेक्टेड वैल्यू. सो यू कैन गो फॉर R&D और यू कैन नॉट गो फॉर R&D. लेट्स से यू डू नॉट गो फॉर R&D, क्या है, यानी जो स्टेटस को मेंटेन कर रहे हो. लेट्स से यू वेंट फॉर R&D, सो देयर माइट बी सक्सेस. सक्सेस हो सकता है और फेलियर हो सकता है. एंड इट इज गिवन दैट इन व्हाट इज द सक्सेस चांस ऑफ एवरी स्टेप, 0.8, 0.8, 0.8, एंड दे आर अनकोरिलेटेड. लेट्स से यू वेंट फॉर स्टेप वन एंड इट इज सक्सेसफुल, सो इसकी प्रॉबिलिटी 0.8 है और यू नो अनसक्सेस की प्रॉबिलिटी 0.2 है, दिस इज फाइन. ये आपका पहला स्टेप क्लियर है. देन यदि सक्सेसफुल हो गया फिर आप स्टेप टू पे जाओगे. मान लीजिए स्टेप टू भी सक्सेसफुल हो गया, उसकी प्रॉबिलिटी अगेन 0.2 है, सॉरी 0.8, और अनसक्सेस की प्रॉबिलिटी 0.2 है. फिर आपका स्टेप टू का भी सक्सेसफुल हो गया तो आप स्टेप थ्री पे जाओगे. ओके, ये थोड़ा सा काट दिया है ड्राफ्ट है, जैसे 0.8, फिर ये आपको नंबर क्लियर है आई बिलीव. ये नंबर कहाँ से आया आपका, 2 लाख, यू नो, 2.5 मिलियन, 4 मिलियन वो था आपका. सी, आई हैव टू टेल यू दिस नंबर, दिस इज 4 मिलियन, यू नो, दिस इज 4 मिलियन जो कि आपके सेविंग्स थे. उसमें से आप क्या माइनस करो, 3 × 0.5 मिलियन. वाई, क्योंकि हर एक स्टेप में आपके कितना कॉस्ट इन्वॉल्व हो रहा है, 0.5 मिलियन, और आपके 3 स्टेप्स हैं वहाँ तक, और ये सेविंग है, इसको आप करोगे तो ये आ जाएगा. ठीक है, मान लीजिए आपका लास्ट स्टेप फेलियर हो गया. सी, इसमें से कोई भी एक स्टेप फेल हो जाता है, देन यू डू नॉट मेक दिस 4 मिलियन प्रॉफिट. तो वर्दी आपके, सपोज कीजिए आपको 3 स्टेप के बाद जाके मालूम पड़ा कि मेरा प्रोसेस सक्सेसफुल हो, तो आपका कितना ज़्यादा लॉस है, यू नो, 0.5 मिलियन × 3, तो दिस इज द लॉस, राइट. नाउ इन दिस पर्टिकुलर स्टेप व्हाट इज हैपनिंग, जस्ट सी दिस नंबर. आई हैव टू टेल यू अबाउट दिस नंबर, हाउ दिस नंबर इज कमिंग. ये नंबर कुछ नहीं है, आपका जो आई विल से जो प्रॉफिट है, राइट, एक्सपेक्टेड वैल्यू इन दिस पर्टिकुलर स्टेप, दिस इज नथिंग बट 4 मिलियन माइनस 0.5. सी, हम यदि केवल स्टेप थ्री की बात करें तो यू नो इन स्टेप थ्री यू विल गेट 4 मिलियन, बट इन दैट पर्टिकुलर स्टेप यू ऑल्सो यू हैव टू पे 0.5 मिलियन. सो दिस इज नथिंग बट 4 मिलियन माइनस 0.5 मिलियन, दिस इज फाइन. नाउ दिस इज नथिंग बट द कॉस्ट इन्वॉल्व इन दिस स्टेप. सो नाउ यू हैव टू कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड वैल्यू फॉर दिस नोड. हाउ यू विल कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड वैल्यू, सिंपली मल्टीप्लाई बाय द प्रोबेबिलिटी विच यू नो. वॉट यू विल डू, लेट मी राइट. ओके, यहाँ पे लिखा है, वैसे भी क्या लिखोगे, 3.5 मिलियन इंटू प्रॉबिलिटी क्या है उसका, 0.8, प्लस इसका प्रॉबिलिटी कितना है, इसमें ये 0.5 मिलियन है, राइट, 0.5 मिलियन इंटू 0.2, इसको आप कैलकुलेट कीजिएगा प्लीज, देन यू विल फाइंड कि ये है 2.7 मिलियन. ओके, दिस इज फाइन. सी, जनरली एस्पिरेंट यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, विच यू नो आई हैव रियलाइज आफ्टर सीइंग कॉपीज. यहाँ पे निकाल लिया, उसके बाद दे फॉरगेट हाउ टू कैलकुलेट दिस. सी, वंस यू हैव गॉट द एक्सपेक्टेड वैल्यू हियर, दिस इज अगेन ए नोड,
then when you move to the second step, you have to accommodate the cost of this step as well. So let's say after second step, you are getting this much expected value. But to get the expected value at this node, you have to accommodate this cost. So what I meant trying to say, 2.7 million, जो कि यहाँ पर है, उसमें से आप कितना माइनस करोगे? 0.5 million. ओके, ये 0.5 million माइनस किया, फिर आप क्या करोगे? क्या करोगे? इस पूरे को मल्टीप्लाई करोगे 0.8 से, then क्या करोगे? Then you will multiply 0.5 into 10 to the power 6 into 0.2. ये कैलकुलेट कर लेना, इसको कैलकुलेट करके इतना ही आना चाहिए. यदि आप लोगों को डाउट है तो देखो ना, ये कितना बचा है? इसमें से गया 22. 22 into 8 कितना आता है? 22 into 8 आएगा 176. नहीं, 176 आएगा, यानी 1.76 मिलियन आ गया. और यहाँ से दिस इंटू 0.2 करोगे तो 0.1, यानी 0.1 और चला जाएगा तो 1.66 मिलियन. ये जीरो है, 166 मिलियन. अब यहाँ पर आ गया, सेम चीज़ आप यहाँ पे अप्लाई करोगे. इसमें से फिर कितना माइनस करोगे? इस स्टेप का जो कॉस्ट है, स्टेप का कॉस्ट कितना? अगेन 0.5 मिलियन. तो आपके पास कितना बचा? आप देख लोगे, यानी आप समझ गए ना, 1.66 मिलियन में से आप माइनस कर दोगे 0.5 मिलियन इंटू 0.8. ओके, ये लिखा भी है, 1.66 मिलियन में से 0.5 मिलियन माइनस किया इंटू 0.8, और फिर इसका 0.5 मिलियन इंटू 0.2, उसको आप चेक करोगे तो आपकी एक्सपेक्टेड वैल्यू कितना आएगा? 82.828 मिलियन, राइट? दिस इज द एक्सपेक्टेड वैल्यू विच यू विल गेट हियर, 0.828 मिलियन, राइट? सी, डिसीजन ट्री में भी दो तीन तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं. ये वाला प्रॉब्लम जो ऑयल रिग वाला प्रॉब्लम है, और वाकोटेक का जो हमने जो डे बिफोर यस्टरडे वी डिस्कस्ड, लॉजिक सेम है, बट एक तो डिफरेंस है स्ट्रक्चर में, और एक थॉट डीप है. तो थॉट डीप सबसे ज़्यादा था वाकोटेक वाले में, जो द क्वेश्चन विच वी डिस्कस्ड डे फॉर यस्टरडे. इसमें और ऑयल फील्ड वाले में ऑलमोस्ट पैरेलल, यू नो, आई विल से थॉट है. सो वंस यू हैव कैलकुलेटेड दिस, तो आपको पता है इसका ईवी इतना है, इसका ईवी जीरो है, सो यू विल गो फॉर द स्टेप थ्री प्रोसेस. फाइन, नाउ लेट अस मूव टू द सेकंड क्वेश्चन. व्हाट द सेकंड क्वेश्चन सेज, इफ द फर्म प्रोसीड्स विद द प्रोजेक्ट, यानी मान लीजिए फर्म वो प्रोजेक्ट करती है, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट इट विल सक्सीड इन इंप्लीमेंटिंग द न्यू प्रोडक्शन प्रोसेस. सी, इसमें ईएमबी वगैरह कुछ नहीं पूछा है, आपसे पूछा व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी इट विल सक्सीड. तो इसमें क्या है, फंडामेंटल रूल ऑफ काउंटिंग, राइट? व्हाट इट सेज, इफ देयर इज अ जॉब, इट कैन बी डन इन, यू नो, फ्यू स्टेप्स. इफ देयर इज अ जॉब पी व्हिच कैन बी डन इन एम एन के स्टेप्स, उसकी प्रोबेबिलिटी पता है. तो इसकी जॉब की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? द प्रोबेबिलिटी सिंपली, यू नो, लेट्स से इसकी प्रोबेबिलिटी 0.2 है, इसकी 0.3 है, इसकी 0.6 है, एंड दे आर इंडिपेंडेंट. तो इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दोगे. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इन दिस क्वेश्चन व्हाट इज, देयर आर थ्री स्टेप्स, द प्रोबेबिलिटी ऑफ ईच स्टेप इज 0.8. एंड इफ यू रिमेंबर वेल, इन वन ऑफ द स्टेप्स दे सेड द रिस्क ऑफ फेलियर इन द थ्री स्टेप्स आर अनकोरिलेटेड विद ईच अदर. व्हेन द थिंग्स आर अनकोरिलेटेड, दिस मींस दे आर इंडिपेंडेंट. दिस मींस 0.8 इंटू 0.8 इंटू 0.8 कितना होता है? 0.8 इंटू 0.8 कितना होता है? 0.64. इसको आप मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा? 68 120 into 4 532. ठीक है ना? यस, 0.152, यानी 50% थोड़ा सा ज़्यादा, राइट? सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी, इफ द फर्म प्रोसीड विद वन प्रोजेक्ट, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट इट विल सक्सीड इन इंप्लीमेंटिंग द न्यू प्रोजेक्ट. नाउ लेट्स सी द थर्ड पार्ट, व्हाट इट से, इफ द रिसर्च वर कॉस्टलेस, यानी रिसर्च का कोई कॉस्ट ही नहीं है. अभी हमने बोला ना 0.5 मिलियन वो तीन स्टेप में था, एंड नाउ दे आर सेइंग रिसर्च इज कॉस्टलेस. हाउ इट कुड बी पॉसिबल, रिसर्च नाउ इज मोर एक्सपेंसिव. इनफैक्ट फार्मा कंपनीज में तो, राइट, इट इज़ अ, यू नो, चलो ओके, आई विल नॉट गो इन दैट. अदरवाइज GS2 में भी आपका, यू नो, देर इज अ फेमस केस ऑन, आई फॉरगॉट इन द नेम, केस ऑफ द नेम, बट इट वॉज रिलेटेड टू लाइफ सेविंग कैंसर ड्रग. सुप्रीम कोर्ट मेड अ डिसीजन. व्हाट इट सेज, इफ द रिसर्च वर कॉस्टलेस, व्हाट वुड बी द फर्म्स एक्सपेक्टेड गेन फ्रॉम इट बिफोर द प्रोजेक्ट बिगिंस. व्हाट विल द कॉस्ट इफ द रिसर्च इज
कॉस्टलेस, रिसर्च का कोई कॉस्ट ही नहीं है, तो क्या है सिंपल? हाँ, इसका क्या होगा, इसका आंसर क्या है? सिंपल भाई, आपका यानी प्रॉबिलिटी क्या है उसकी सक्सेस की, 0.8 × 0.8 × 0.8. ओके, क्या हो रहा है ये, इस तरह लिखता हूँ, 0.8 × 3, और उसकी सेविंग कितनी है आपसे, 4 मिलियन. ये तो हो गया आपका, ये होता, ये सिंपली इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए, जो भी आएगा वो आपकी हो जाएगी एक्सपेक्टेड गेन. ओके, शुड द फर्म बिगेन द रिसर्च, शुड द फर्म बिगेन द रिसर्च गिवन दैट ईच स्टेप कॉस्ट $0.5 million. ओके, नाउ दिस इज अ क्वेश्चन, सी नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट. आप क्या, सी इसको आप ऐसे नहीं सोच पाओगे, इसको क्या इस तरह से इमेजिन करो कि आपको पता है आफ्टर 3 स्टेप आई विल गेट $4 million, लेकिन हर पहले स्टेप में आई हैव टू इन्वेस्ट $0.5 million एंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस इज 0.8, हाई है, यानी ऐसा होता है 0.2 0.3 नहीं है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस इज हाई, लेकिन 0.2 फेलियर की भी प्रोबेबिलिटी है, देन यू विल से ओके आई विल गो टू नेक्स्ट स्टेप. फिर आप सोचोगे कि सी मेरा इन्वेस्टमेंट तो $1.5 million ही हो रहा है, 50.5 0.5 0.5, बट मेरी प्रोबेबिलिटी की सक्सेस यानी सक्सेस प्रोबेबिलिटी भी हर स्टेप में हाई है, तो ऐसे एक रॉ आपके माइंड में आना चाहिए कि यानी करना चाहिए, लेकिन आप वो जस्ट एक इंट्यूशन है, यू हैव टू कैलकुलेट द वैल्यूज. वैल्यू कैसे कैलकुलेट करोगे, आप ऐसा करो, यहीं पे कैलकुलेट कर सकते हैं, आप खुद सोचो यानी आपकी कॉस्ट क्या है, पहले स्टेप में क्या होगा, लेट से इन द फर्स्ट स्टेप, योर फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप इज सक्सेस, लेट से कहाँ से स्टार्ट करें, किस तरह सोचा जाए कि फर्स्ट स्टेप इज सक्सेसफुल. हाँ ओके, हम क्या कर सकते हैं, 0.8 पहला स्टेप सक्सेसफुल हो गया, ठीक है, या पहला अनसक्सेसफुल रहा, किस तरह सोच सकते हैं, व्हाट वी कैन थिंक, 0.8 0.8 0.8. ओके, एक कंडीशन तो ये हो सकती है कि आपका सी आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुल कब होगा, आई एम थिंकिंग दिस वे, 0.8 × 0.3, यानी आपके तीनों स्टेप सक्सेसफुल हो गए. ओके, तीनों स्टेप सक्सेसफुल हो गए, तो आपका कितना सेविंग होगा, 4 × 10⁶ माइनस कॉस्ट क्या इन्वॉल्व होंगे, 0.5 × 10⁶ × 3. ये आपकी लास्ट का यानी ये लास्ट स्टेप 3 में हो गया. एक कंडीशन ये भी हो सकती है कि आपका पहले दो स्टेप सक्सेसफुल हो गए लेकिन लास्ट वाला फेलियर हो गया, लास्ट वाला फेलियर हो गया, तो इसमें आपकी क्या सेविंग्स होंगी, सेविंग तो कुछ नहीं होंगे राइट, क्योंकि प्रोजेक्ट सक्सेस, लेकिन आपके कॉस्ट इन्वॉल्व होंगे, कॉस्ट क्या इन्वॉल्व होंगे आपके आए 2 स्टेप्स के राइट, दैट विल बी माइनस 0.5 × 10⁶ × 2. एक कंडीशन और भी हो सकती है, क्या कंडीशन हो सकती है कि आपका पहला स्टेप यानी इसमें शुरू के दो इसमें क्या हुआ है, पहले केस में हुआ तीनों सक्सेसफुल हुए, सक्सेस सक्सेस सक्सेस. एक कंडीशन क्या हो सकती है कि शुरू के दो सक्सेस हुए और लास्ट वाला फेल हो गया, दिस कंडीशन. नाउ व्हाट वी आर डूइंग कि पहला सक्सेस दूसरा फेल राइट, तो पहला सक्सेस दूसरे फेलियर में क्या होगा, पॉइंट पहले सक्सेस में मीन्स 0.8, बाद के दो फेलियर में 0.2 × 0.2, आपके कॉस्ट क्या होंगे, सी मान लीजिए आपका सेकेंडरी फेल, सी मान लो सेकेंड फेल हो गया तो फिर आप थर्ड में जाओगे क्यों, सो व्हाट यू विल डू, यू विल राइट इट लाइक दिस, इसमें आपके कॉस्ट यहाँ पे क्या हो जाएंगे, 0.5 × 10⁶. ये वैल्यू आपका आना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी. लेट मी सी कि इसमें कोई नंबर मिस तो नहीं हो गया है. आपको सी आपको थॉट प्रोसेस क्लियर है ना, सी ये बिल्कुल नेचुरल थॉट प्रोसेस है, ऑल्दो देयर आर अदर मेथड्स विच वी कैन सॉल्व, बट आई वॉन्ट यू टू थिंक नेचुरली. इसमें क्या दिख रहा है, इसमें तीनों सक्सेस हो गया होगा तो ये इसमें इतना सेविंग हो गया, इतना कॉस्ट हो गया, इसमें कोई डाउट नहीं है. इसमें दो सक्सेस हो गया, एक फेलियर हो गया, उसमें केवल कॉस्ट ही कॉस्ट होगा राइट. ओके, फिर हमने ये क्यों नहीं लिया है, क्योंकि आपको 4 मिलियन का सेविंग तभी होगा ना जब तीनों सक्सेसफुल होंगे, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है, तो दैट्स वाई इतना हो गया.
इस वाले में इतना हो गया. लेट मी सी और कोई पॉसिबिलिटी बचता है. नहीं बचता है. पॉइंट एट, पॉइंट एट एट, पॉइंट एट टू. ओके राइट. एंड अच्छा एक कंडीशन तो रह गया. एक वन कंडीशन आई मिस्ड. दैट कंडीशन इज सी ये तो ठीक है. इसमें तीनों सक्सेस हो गए. इसमें दो सक्सेस हुए. लास्ट थर्ड स्टेप फेल हो गया. पहला सक्सेस हो गया, दूसरा फेल हो गया, तो फिर आप यानी यू विल गिव अप. एक कंडीशन ये हो सकती है कि पहला ही फेल हो जाए. वो तो हमने लिया ही नहीं. तो इसमें एक चीज़ और आपको ऐड करना है. पहला फेल हो गया यानी पॉइंट टू. और यदि पहला फेल हुआ है लेकिन अपने स्टेप में इन्वॉल्व हुए हो तो उसका कॉस्ट तो पे करना ही पड़ेगा राइट. तो समबड़ी गोज फॉर बैटिंग और कहते हैं कि मेरा फर्स्ट टाइम में लॉस हो गया. सो वॉट यू नो समबड़ी हैज़ टू पे फॉर दैट. सो इसको मैंने यू विल सॉल्व इट. सो इट विल गिव यू द यानी आपके जो यू नो शुड इट विल गिव यू द यू नो व्हाट काइंड ऑफ अ प्रॉफिट पे ऑफ फ्रॉम द अंडरटेकिंग दिस रिसर्च. इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट कीजिएगा. इसकी वैल्यू आती है 828000. ओके 828000 राइट. दिस नंबर दिस इज अ नेचुरल वे ऑफ थिंकिंग. इसका एक अदर तरीका भी है जो कि आप यू नो यू कैन फाइंड इट इन दिस PDF. इसमें क्या है आपने पहले क्या निकाल लिया है गिवन शुड द फॉर्म बिगिन. पहले यहाँ पे आपने निकाला है यहाँ पे कॉस्ट राइट. पहले कॉस्ट निकाल लिया है. ठीक पहला स्टेप फेल हो गया. दिस इज फर्स्ट स्टेप. और ये क्या है 0.5 यू नो दिस इज 5 मिलियन राइट. सॉरी नॉट 5 मिलियन 0.5 मिलियन. वी वर राइटिंग 0.5 × 10⁻⁶. यहाँ पे 5 × 10 ठीक है यानी 0.5 मिलियन हो गया इंटू टू. ये पहला स्टेप फेल हो गया. यहाँ पे पहला सक्सेसफुल दूसरा फेल अगेन उसका कॉस्ट. इसमें दोनों सक्सेसफुल और यू नो दोनों सक्सेसफुल और उसका कॉस्ट दैट इज इसमें. आप बोलोगे इसमें 0.88 क्यों नहीं लिया. वो मैटर ही नहीं करेगा ना. 0.8 × 8 ओके क्योंकि आप आपके पास दो सक्सेसफुल हो गए तो आपको थर्ड में तो जाना ही पड़ेगा. ओके तो दैट्स व्हाई दिस इज द कॉस्ट. सो दिस इज द कॉस्ट इन्वॉल्व. और मान लीजिए आपके पे ऑफ कितने आएंगे. सॉरी लेट मी सी ये आपके कॉस्ट हैं और ओके ये आ गया आपका एक्सपेक्टेड गेन. एक्सपेक्टेड गेन हमने निकाला था राइट अभी. हाँ एक्सपेक्टेड गेन ये निकाला ना हमने अभी. एक्सपेक्टेड गेन क्या होगा. एक्सपेक्टेड गेन तो अभी जस्ट हमने ओके गेन हमने निकाला था राइट. 0.8 × हमने बोला था. मान लीजिए क्या उसको गेन होगा. सी द प्रोबेबिलिटी ऑफ थ्री स्टेप की प्रोबेबिलिटी क्या थी. 0.8 × 0.8 × 0.8 उसको आपने मल्टीप्लाई कर दिया था किससे 4 मिलियन से. इसीलिए और ये जीरो क्यों क्योंकि राइट है क्योंकि आपको ये मिल रहा है राइट. दिस इज द मनी यू आर गेटिंग दिस प्रोबेबिलिटी. उसकी वैल्यू आई थी कितना. एक्सपेक्टेड गेन आपके ये हैं. एक्सपेक्टेड कॉस्ट कितना है ये है. इन दोनों को माइनस करोगे अगेन यू विल गेट 28828 जो कि हमने लंबे फॉर्मूले से निकाला. सी यू आर रीजनिंग एक्सपेक्टेड गेन माइनस एक्सपेक्टेड कॉस्ट आपने निकाला उससे भी आपको यानी प्रोजेक्ट का जो फाइनल पे ऑफ है वो मिल जाएगा. और आप इस तरह भी सोच सकते हो अदरवाइज यू कैन थिंक द वे आई रोट दैट इज ऑल्सो फाइन. आई वुड रिकमेंड यू नो कि आप ओके यहाँ पर लिखा भी है राइट कि ट्राई बोथ द मेथड्स. Let's see the next part. When the research has begun, okay, now the research has begun, should the firm quit at any point, even if it has had no failures? See, question क्या है कि एक बार research start हो गया. मान लीजिए आपने आपने इस तरह सोचिए पहला step complete किया. आपको मान लो उसकी 80% success probability है और वो आप success मिल गया. फिर आप सोचो कि मेरे पास दो steps बचे हैं right? एंड उनकी दो स्टेप्स की प्रॉबलिटी सक्सेस की अगेन 0.8 है. तो वेदर आई शुड क्विट और नॉट. सो सपोज कि आपको स्टेप वन के बाद आप खड़े हो तो आप क्या सोचोगे. मेरा ऑलरेडी 50.5 मिलियन तो चला गया बिकॉज एंड मेरे को सक्सेस मिल गया है फर्स्ट स्टेप. अब मुझे केवल दो स्टेप क्रॉस करने हैं. इसी तरह ना जैसे मान लो प्लिंथ निकल गया है प्लिंथ निकल गया है अब मीन्स है उसी तरह सोचिए. देन आप सोचोगे ओके मैंने इतना टाइम इन्वेस्ट कर दिया है अब मैं कोई किसी फॉर्म में काम करने जाऊंगा क्या फ़ायदा. इससे बढ़िया यूपीएससी प्रिपरेशन करूं इतना नहीं तो नेक्स्ट ईयर हो जाएगा. सेम वे यू नो दिस गाइज आल्सो थिंकिंग 0.8
So if you are at the end of step one, you will say, okay, now I have to take the risk of $1 million, right? Every step 0.5 million dollar, or uski success probability kya hai 0.8 or I will get $4 million, right? So ye to kahin se logic nahi banta ki aapne ek step cross kar liya, ek mein successful ho gaya hai, to aap kyon quit karoge? Same thing applies in a UPSC profession. Once you have qualified prelims, why you are going to go some, you know, crappy job or here and there? Work hard, you know, bury yourself. Okay, then, okay, second part, should it ever continue the research if it had ever had a failure? Ye question to redundant hai. Maan lijiye, pehle kisi step mein maan lijiye, aapka failure ho gaya, to wo to project ho gaya nahi, to continue karne ka kya meaning hai? So, I don't find much meaning of this question. First question is logical, and first question without going into mathematics, jo maine aapko pre-mains or UPSC wala mains interview wala jo analogy diya hai, usse connect karo. आप इमिडिएटली समझ जाओ कि एक बार आपने एक स्टेप में सक्सेस पा लिया है, आपने टाइम इन्वेस्ट कर दिया है, कोचिंग कर ली है, राइट, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट यू आर इन दैट स्टेट ऑफ माइंड, व्हाई आर यू गोइंग टू गिव अप? बिकॉज अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज, यू नो, द थिंग विच यू आर गोइंग टू गेट इज मच मच लार्जर. व्हाट इज लार्जर? मनी लार्जर और रेपुटेशन लार्जर और नॉलेज लार्जर? आई थिंक नॉलेज इज लार्जर. ओके, नाउ You may read this explanation. Now, in both cases, if a step has failed, then there is no point in continuing. Okay, मैंने आपको explain कर दिया, आप देख लीजिएगा. Now, next question. After the firm has successfully completed one step, one and two, it discovers an alternate production process that would cost $0.15 million. Okay. यानी अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस है जो कि 0.15 मिलियन प्रोडक्शन एंड वुड लोअर प्रोडक्शन कॉस्ट बाई 1 लाख. ये प्रोडक्शन कॉस्ट को किससे 1 मिलियन, सॉरी नॉट 1 लाख, 1 मिलियन डॉलर. इट इज 1 मिलियन. ओके, इट इज 1 मिलियन 10^6, इससे कॉस्ट कम कर देगा. आपकी जो 3 स्टेप रिसर्च प्रोसेस थी वो 4 मिलियन से कम कर रहा था विथ सर्टेनिटी 100%. द प्रोसेस हाउएवर इज सब्स्टिट्यूट फॉर द 3 स्टेप cost saving process. It is like a substitute. Let's say you know, after one or two you can take up this one, or you see what will option you will have. Let's say you have succeeded in step one and step two, so you can go for step three, original one, or you can go for this alternate process. This is what they are trying to say. They cannot be used simultaneously. Okay. Furthermore, to have the process available, the firm must spend, again, you see, now nothing is free of cost. The firm must spend what? 150, again, the firm must spend, 0.15 million dollars before it knows if it will successfully complete step 3 of the 3-step research project. Then wo money hai, wo pehle invest karna padega, right? So that is fine. Now what they are saying, draw the augmented decision tree. So इसमें क्या है, जो आपने पहले decision tree बनाया था उसमें क्या हो रहा है? सब कुछ तो सेम रहेगा, step one, step two से. Step three में क्या हो जाएगा? आपका success के बाद, right? आपको मैं रिया, if I can tell you logically what will happen. Okay. See. स्टेप टू तक तो ठीक है, एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, गो फॉर स्टेप थ्री ओनली, राइट. एक ऑप्शन रहेगा स्टेप थ्री एंड अल्टरनेट प्रोसेस. ओके, और एक ऑप्शन तो था ही था, क्या? नो रिसर्च वाला. नो रिसर्च वाला वो तो थर्ड ऑप्शन था ही. ओके, सो इस तरह आपका ये स्टेप वन और स्टेप टू सेम रहेगा. सो दिस इज वॉट यू हैव टू थिंक. नाउ लेट मी शो यू, I will show you, right? I'm a little lazy today. I cannot draw the lengthy, coffee mind. See, you have to work now, right? You have to work, you have to solve. I've already solved more than 100 questions like this. मैं तो रात को उठ के भी solve कर दूंगा. So, but you have to condition your mind to such questions. Let's see, what is happening in step. ओके, जब आप केवल ओनली स्टेप थ्री कर रहे हो तो तब तो ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं, जो पहले था
ये आपने देखा ही था 0.8 था, सक्सेस इन पॉवर्टी 3, ये यू आर अवेयर ऑफ ऑल दिस नंबर राइट। अभी हमने किया था यहाँ पे 2.27 मिलियन आया था, दिस इज फाइन। केवल ओके सॉरी केवल अल्टरनेट प्रोसेस किया तो इसमें क्या होगा, आपका कॉस्ट कितना हो रहा है अल्टरनेट प्रोसेस में, अल्टरनेट प्रोसेस में 1.15 मिलियन, ओके इट इज रिटन हियर राइट, 0.15 मिलियन डॉलर। और आपके उसके कितना आपका सेविंग हो सकता है, $1 मिलियन से राइट। सो 1 मिलियन माइनस 0.15 टेन टू द पावर 6, दैट विल बी 0.85 टेन टू द पावर 6, जो कि यहाँ पे लिखा है राइट, दिस इज अ फाइन। सो आपका यहाँ से EBM कितना आ गया, EMB सॉरी, आई एम कॉलिंग इट एक्चुअली आई हैव रिटन इट EB, बट टेक्निकली यू मस्ट राइट इट EMB, एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू, दैट इज द राइट थिंग टू यू नो, दैट इज द वर्ड यू शुड राइट। इसको EV थोड़ा, EV क्या होता है, एक्सपेक्टेड लिख दे, बट राइट टर्म इज एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू राइट, डो नॉट राइट EVM, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, डोंट डू दैट ओके। सो नाउ कमिंग टू ओके, इसमें चले जाइए स्टेप 2 में, हियर व्हाट यू आर डूइंग, फेलियर इन स्टेप 3, मान लीजिए आपका स्टेप 3 फेल हो गया है और आप करना चाह रहे हो आप, देन व्हाट, सी स्टेप 3 में फेलियर है, देन यू विल से वेदर यू विल गो फॉर द अल्टरनेट प्रोसेस। सी बिफोर यू गो इनटू दिस डायग्राम, लॉजिकली सोचो इस तरह नहीं, जैसे क्या हो रहा है इसमें, आपको पता है स्टेप, मेरा स्टेप 1 स्टेप 2 ओके है, अब मेरा स्टेप 3 में मेरी क्या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, आई हैव टू इन्वेस्ट 0.15 मिलियन मोर, and the probability of success of that step is 0.8, and I will get $4 million, right? This is one thing. यदि मान लो वो फेल हो जाता है, उसकी प्रॉबर्टी, उसके स्टेप की फेल होने की प्रॉबर्टी 0.2 भी है, राइट, सो यू विल गेट नथिंग। नाउ देर इज एन अल्टरनेट प्रोसेस, अल्टरनेट प्रोसेस में इट विल रिड्यूस योर कॉस्ट बाई $1 मिलियन। सी यहाँ पर क्या है कि आप अल्टरनेट कॉस्ट को यूज़ करने के लिए सोचोगे भी क्यों, क्योंकि उसमें क्या 100% है कि आपको पता है मेरे स्टेप 1 स्टेप 2 क्लियर हो गए, सो यू नो, सो अब मेरे को इसमें इस प्रोसेस को मैं यूज़ करता हूँ तो 100% सक्सेस है, बट योर सेविंग वुड बी ओनली हाउ मच, $1 मिलियन। फिर आप सोचोगे ओके मैं ऑलरेडी यानी $1 मिलियन तो पहले इन्वेस्ट कर चुका हूँ, सॉरी 0.5 ना, $1 मिलियन ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुका हूँ, और इस स्टेप में मुझे 0.5 और मिलियन इन्वेस्ट करना है ओके, तो इस तरह सोचोगे तो आप बोलोगे कि यानी आपके माइंड में क्या चलेगा, आप इस तरह सोचोगे, इसी अल्टरनेट प्रोसेस वाले को सोचोगे तो इससे सोचोगे ओके अल्टरनेट प्रोसेस 100% सक्सेसफुल है, देर इज 100% सर्टेनिटी, सो व्हाट यू विल डू, यू विल से लेकिन इसका कॉस्ट कितना है, इसका कॉस्ट है $0.15 मिलियन, विच इज़ लेस देन $0.5 मिलियन ऑफ यू नो स्टेप 3 प्रीवियस प्रोसेस। सो आप बोलोगे 100 सर्टेन है, दिस इज सर्टेन, सो यू माइट से कि इसमें कुछ मीनिंग है ओके, सो दिस क्योंकि वो चीज़ सर्टेन है, $1 मिलियन से आपका सर्टेनली आपका रिड्यूस होगा, तो आपके माइंड में दो चीज़ सोचो कि एक चीज़ मुझे मिल रही है सर्टेन, लेकिन वो रिड्यूस कितना करना है, केवल $1 मिलियन से। दूसरा आप सोचोगे कि मेरे माइंड में कि मेरा रिड्यूस हो सकता है कॉस्ट $4 मिलियन से, लेकिन वो केवल 80% चांसेज है, और उसके लिए मुझे $0.5 मिलियन और इन्वेस्ट करना है, वही कंपेरिजन है ओके, दैट इज़ वॉट, यही पूरा यानी जो ब्रह्मांड है जो रचाया है इसी सिंपल सी बात के लिए रचाया है ओके। So now let us see. Now what to do? I don't know. Okay, let's see this number. How this number came? इसमें क्या हो रहा है कि आपका 4 मिलियन सेविंग है ओके, और आपने क्या इन्वेस्ट किया है, $0.5 मिलियन किसका, स्टेप 3 प्रोसेस का जो ऑलरेडी पहले प्रोसेस थे, और साथ में आपने अल्टरनेट प्रोसेस पे गया, क्यों, क्योंकि आपका आपने ओके आपका स्टेप 3 में, सी आपने स्टेप 3 किया, स्टेप 3 एग्जीक्यूट किया, आपको फेलियर मिला, तो व्हाट यू डिड, देन यू वेंट फॉर द अल्टरनेट प्रोसेस, तो अल्टरनेट प्रोसेस के लिए गए तो उसके लिए कॉस्ट इन्वॉल्व है ना, तो 4 मिलियन माइनस 0.5 मिलियन माइनस 0.15 मिलियन, उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, 235 यानी $2.35 मिलियन, ये आपकी कॉस्ट आ गई, इसमें कोई डाउट, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये 0.65 मिलियन कहाँ से आए, कुछ नहीं है, ये $0.5 मिलियन किसकी कॉस्ट है, स्टेप 3 की ओरिजिनल वन की, और ये 0.15 किसकी कॉस्ट है, ये आपके अल्टरनेट प्रोसेस की। अब समबडी माइट आस्क कि दोनों क्यों ऐड कर रहे हैं, दोनों इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि फेलियर स्टेप 3 में फेलियर हो गया, यानी आप यू एग्जीक्यूटेड स्टेप 3 एंड देन यू वेंट टू द अल्टरनेट प्रोसेस, यदि नहीं होता तो स्टेप 3 केवल स्टेप 3 को देखना है तो वो ऊपर है, और केवल अल्टरनेट को देखना है तो नीचे है, दिस इज फाइन। सो आई बिलीव यू आर ओके विद दीज टू नंबर्स, नाउ यू विल लुक फॉर दीज नंबर्स।
इस पर्टिकुलर स्टेप में क्या हुआ है, देन यू विल से कि मेरी सेविंग्स हो सकती थी कितनी, यहाँ पे प्रॉब्लम है, जस्ट ए मिनट, $4 million, पांच, ओके, सी दिस नंबर इज फाइन, ये जो नंबर है $4 million आपकी सेविंग होनी थी, ठीक है, उसमें से $0.5 million आपने इस स्टेप में एक्सपेंड किया और ये 0.15 आपने स्पेंड किया, तो कितना रहा है, 4 - 0.65 यानी $3.35 million, ओके, तो दिस इज फाइन, ये नंबर तो सेट है। यहाँ पे क्या कुछ प्रॉब्लम हुआ, लेट मी सी यहाँ पे क्या हुआ है, हाँ ओके सी यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुआ है, इट शुड बी सी यहाँ पे, हियर यू आर राइटिंग द एट दिस पे ऑफ इज एट द एंड ऑफ थ्री प्रोसेस, सो व्हाट यू विल राइट, 4 × 10⁶ जो कि आपको आउटपुट मिलना है, ओके, उसमें से आपको क्या माइनस करना है, आपके जो थ्री स्टेप में जो कॉस्ट इन्वॉल्व हुई है किसका, ओरिजिनल रिसर्च प्रोसेस का, ओके, सो एंड देन 0.15 किसका, इस अल्टरनेट प्रोसेस का, व्हेन यू डू दिस यू विल गेट 2.35, और यहाँ पे आपको क्या चेंजेस करना पड़ेगा, यहाँ पे × 3 करना पड़ेगा, राइट, थोड़ा करेक्शन है, आप लोग देख लीजिएगा, राइट, सो दिस इज फाइन, वंस यू गॉट दीज टू वैल्यूज, आप उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल लोगे, दिस × 0.8, दिस × 0.2, दिस विल बिकम योर EMV, एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू, और ऊपर वाले केस में एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू भी आप निकाल लोगे, दिस × 0.8, दिस × 0.2, दिस कम्स आउट टू बी $2.7 million, हियर इट इज $2.75 million, राइट, एंड हियर इट इज ओनली 0.85, तो कैन यू सी, अब आपको क्या दिखा कि व्हाट यू विल गो फॉर, यू विल गो फॉर, यू विल ट्राई टू यू नो, यू विल लाइक टू हैव दैट ऑप्शन ऑफ यूजिंग अल्टरनेट प्रोसेस आफ्टर स्टेप 3, और इसको सोचो, मेंटली सोचो, आप इससे मान लो आप किससे सोचो, आप अगेन आप उसी जगह पे जाओ, आपके स्टेप 1 स्टेप 2 कंप्लीट है, फिर आप क्या सोचोगे, नाउ आई कैन गेन 4 million, बट उसकी प्रॉबिलिटी केवल 80% एंड आई हैव टू इन्वेस्ट $0.5 million, तो आप नेचुरली उस पर जाना चाहोगे, राइट, यदि उस पर गए और उसमें सक्सेस मिल गया तो आपके पे ऑफ्स हो गए, ये हो गया आपका, यानी दिस इज द स्टोरी, एंड ऑफ द स्टोरी, कि आपको फाइनली आपके कॉस्ट कितने रिड्यूस हुए, $4 million - $1.5 million, $2.5 million, राइट, लेकिन सपोज कीजिए आपको स्टेप 3 में फेलियर हो गया, तो व्हाट यू विल डू, देन यू विल लुक फॉर, आप बोलोगे ऑलरेडी मेरा थी, अब मान लीजिए आप अल्टरनेट प्रोसेस यूज नहीं करते तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है, 0 मिलता है, राइट, फिर आप बोलोगे ओके नाउ लेट मी गो फॉर द अल्टरनेट प्रोसेस, क्योंकि उसमें कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, उसमें इन्वेस्टमेंट मेरा हो रहा है $0.15 million का, लेकिन दैट विल मेक गिव मी 100% सक्सेस, ओके, सो दैट इज व्हाई आपका वहाँ पे $2.35 million आ गया, ठीक है, केवल अल्टरनेट प्रोसेस यूज करते तो आपके कॉस्ट केवल कितने रिड्यूस होते हैं, $1 million से, और यू विल टेक इन टू कंसिडरेशन कॉस्ट दैट इज $0.15 million, तो वहाँ पे आई थिंक वी एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन सफिशेंटली, नाउ लेट अस टेक वन मोर नेक्स्ट पार्ट, सी दिस इज वेरी जनरली जो अच्छे क्वेश्चन होते हैं ना, जैसे यू नो किसी बुक में जो अच्छी बुक्स होती हैं, एक एग्जाम्पल होता है, जैसे न्यू वर्ल्ड है, राइट, न्यू वर्ल्ड इन स्टैटिस्टिक्स, दे विल पिक अप वन एग्जाम्पल, उसी एग्जाम्पल को कैरी फॉरवर्ड करेंगे उसी थॉट को, सिमिलरली अच्छा क्वेश्चन है, इसमें वही क्वेश्चन ना आपके कैन यू सी GHI पार्ट है, आपको पूरा एक एक्सपेंड कर दिया होराइजन, नाउ लेट्स सी व्हाट इज हैपनिंग, इफ द फर्म कंटिन्यूज द 3-step प्रोजेक्ट, व्हाट इज द चांस इट विड गेट एनी वैल्यू फ्रॉम डेवलपिंग द अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस, इफ द फर्म कंटिन्यू द 3-step प्रोजेक्ट, व्हाट इज द चांस इट वुड गेट एनी वैल्यू फ्रॉम डेवलपिंग द अल्टरनेट प्रोसेस, यदि मान लो आपको तीनों उसको कंटिन्यू करो, ओके, सो पूछ रहे कि चांस क्या है एनी फ्रॉम द अल्टरनेट प्रोडक्शन, सी अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस कहाँ पे आ रही है, 3rd step में, first 2 step में तो कोई मीनिंग ही नहीं उसका, और 3rd 2 step में वो भी कब यूज होगी, जब step 3 फेल हो जाएगा, क्योंकि स्टेप थ्री सक्सेसफुल हो गया, 0.8 probability आ गई, तो देन द पर्सन वुड लाइक टू टेक $4 million, $1 million क्यों लेना चाहेगा जो कि अल्टरनेट प्रोसेस से मिल रहा है, सो अल्टरनेट प्रोसेस आप कब यूज करोगे, इन वेरी मिनिमम केसेस व्हेन द प्रोबेबिलिटी इज 0.2, दैट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर इन स्टेप 3, राइट,
वही लिखा होना चाहिए, आई नो आई एम टायर्ड, आई कैन नॉट रीड व्हाट इज रिटन हियर, बट आई थिंक आप देख लीजिएगा वही सब लिखा होना चाहिए. इफ डेवलपिंग द अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस वर कॉस्टलेस एंड इफ द फर्म कंटिन्यू द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट. नाउ दे आर सेइंग दैट डेवलपिंग द अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस वर कॉस्टलेस, यानी आपका जो $0.15 million है उसको रिमूव कर दिया है. एंड इफ द फर्म कंटिन्यू द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट, ओके थ्री स्टेप जो चल रहा था, व्हाट इज द एक्सपेक्टेड वैल्यू इट वुड गेट फ्रॉम हैविंग द अल्टरनेट प्रोसेस अवेलेबल एट द बिगनिंग ऑफ द रिसर्च प्रोजेक्ट स्टेप थ्री, यानी स्टेप थ्री के द दिस इज नोन एज द ऑप्शन वैल्यू. तो सी इसमें सोचो आप क्या किया, इसमें सेम सब कुछ तो सेम रहेगा राइट, उसमें क्या है बस आपकी जो कॉस्ट है वो रिमूव कर दोगे. कितनी कितने उसका सेविंग हो रहा है, $1 million ओके. और इसकी सर्टेनिटी कितना है, 100% सर्टेनिटी है. इसको आप यूज़ किस केसेस में करोगे, जब आपका यू नो स्टेप थ्री फेलियर हो, दैट इज 1 - 0.8 ओके. ये तो हो गया आपका जो प्रॉफिट्स है यूजिंग अल्टरनेट प्रोसेस. मान लीजिए आपके जो कॉस्ट है, कॉस्ट कुछ होगा उसकी कॉस्ट उसकी प्रोबेबिलिटी राइट, बट हमें क्या दे रखा है प्रोसेस इज जीरो, कॉस्ट इज जीरो. सो दिस विल बी योर वैल्यू, दिस विल बी योर व्हाट दिस कॉल्ड इट ऑप्शन वैल्यू फ्रॉम दिस प्रोसेस. ऑप्शन वैल्यू का मतलब सिंपल कि मान लीजिए इतना मुझे, यानी होता ना जैसे ऑप्शन वाला कंसेप्ट होता है, सेम इट इज इन द सेम वे ओके. 0.2 × 10⁶ राइट, तो यह कितना 0.2 million हो जाएगा ओके. शुड द फर्म नंबर वन परस्यू ओनली द थर्ड स्टेप ऑफ द ओके. आपके पास इसमें इस पार्ट में क्या हुआ, थ्री ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, यू नो देयर थ्री स्ट्रेटजीज, यू हैव टू सेलेक्ट द वन. फर्स्ट स्ट्रेटजी क्या है, परस्यू ओनली द थर्ड स्टेप ऑफ द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट, परस्यू ओनली द अल्टरनेट प्रोडक्शन प्रोसेस, परस्यू बोथ द थर्ड स्टेप एंड द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट अल्टरनेट प्रोसेस. सो इंडायरेक्टली आप बोलोगे अभी तो हमने कैलकुलेट किया ना, अभी हमने देखा ना ईवीएम लास्ट स्टेप में कि जब अल्टरनेट ओनली यूज़ किया था तो हमारा कितना आया था $1 million - 0.15 यानी $0.85 million केवल उसको यूज़ किया था थर्ड स्टेप को, तो देन वी गॉट $2.7 million जब व्हाट आई मीन टू से ये वाला दिस डायग्राम, ये 2.7 था, इधर 2.75 था, इधर है. तो इंडायरेक्टली वही क्वेश्चन पूछ रहा है ये क्वेश्चन, वाई दे आर आस्किंग इट अगेन, लेट मी सी. तो इसमें आंसर तो आना चाहिए. सो दे आर आस्किंग यू नो विच स्ट्रेटजी यू विल चूज, सो यू विल चूज दिस स्ट्रेटजी, परस्यू बोथ द थर्ड स्टेप एंड द थर्ड स्टेप एंड द अल्टरनेट प्रोसेस दोनों, क्योंकि आप केवल थर्ड स्टेप ऑफ द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट यूज करते हो तो उसमें ईवीएम कितना आया था 2.7 × 10⁶ इन दिस केस ईवीएम बस 2.77 × 10⁶ दिस इज मोर, दैट्स व्हाई यू विल यूज इट ओके ओके. व्हाट दे आर ट्राइंग टू से, आई रोट इट मच अर्लियर सो इतना रिकॉल नहीं है, बट आप देख लीजिएगा ओके. आप लोग पढ़ लीजिएगा क्या बोल रहे हैं, दिस इज गेटर फ्रॉम द कॉस्ट ऑफ, सो ए के शुड प्रोसीड. सो ए सी यहाँ पे भी स्ट्रेटजी थ्री की बात कर रहा है कि दे शुड गो फॉर द स्ट्रेटजी थ्री एंड हियर दे हैव ट्राइड टू कंपेयर द वैल्यूज ओके. लेट्स सी अभी हमने देखा ऑप्शन प्राइसेस कितना है प्रोडक्शन प्रोसेस का 0.2 × 10⁶ तो उसका वैल्यू क्या होगा, मान लीजिए आपको तो उसमें यू नो यू कैन गेट दिस मच वैल्यू, दिस मच यू नो वर्थ प्रॉफिट, बट उसकी खुद का जो कॉस्ट है उसका खुद का कॉस्ट कितना है $0.15 million तो फिर भी ये पॉजिटिव है, दैट इज 50,000 दैट इज पॉजिटिव. तो इसी तरह इन्होंने कंपेयर किया है राइट. अल्टरनेट प्रोसेस का हमने ऑलरेडी देख लिया है 8.5 था अल्टरनेट प्रोसेस का भी राइट. सो ओके लास्ट वाले में द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑप्टिमाइज द थर्ड स्टेप इज हाउ मच ओके. ये कैसे आया ओके, नाउ यू मस्ट अंडरस्टैंड दिस थिंग. See what they are saying, the expected value of attempting the third step is then $3 million × 0.8. See $3 million आप किस आप now what you are doing, you are comparing three strategies. तो strategy one में आपका saving कितना हो रहा है, $1 million right.
सॉरी नो नॉट इस दिस स्ट्रेटजी वन मीन्स वो अल्टरनेट प्रोसेस में आपका $1 million का सेविंग है बट दैट इज विथ 100% सर्टेनिटी. जो थ्री स्टेप प्रोसेस थी उसमें कितना सेविंग था $4 million का और उसकी जो क्वालिटी थी 0.8. अब आप कंपेयर कर रहे हो स्टेप थ्री को इस से, तो स्टेप थ्री में आपका कितना सेविंग हो रहा है $4 million वेन यूर स्टेप थ्री सक्सेसफुल और इस अल्टरनेट प्रोसेस में कितना हो रहा है $1 million. तो उसका एडवांटेज कितना है, सो दिस मीन्स द स्टेप थ्री इज $3 million मोर. तो दिस इज नथिंग बट $4 million माइनस, इसको आप इस तरह देखो $4 million माइनस $1 million राइट, दैट इज $3 million इंटू 0.8. वाई 0.8? क्योंकि उसकी प्रॉबिलिटी ऑफ सक्सेस इज 0.8. ठीक है, दिस वे आई एम अज्यूमिंग कि यू विल डू इट. इसमें एक दो क्वेश्चन और है, दिस पार्ट इज ऑल्सो देयर. ओके लेट मी सी इफ द ओके दिस इज द लास्ट पार्ट, वी विल फिनिश इट. इफ द फर्म हैड नोन ऑफ द अल्टरनेट प्रोसेस बिफोर इट बिगेन द थ्री स्टेप रिसर्च प्रोजेक्ट वॉट शुड इट हैव डन. मान लीजिए अल्टरनेट प्रोसेस का आपको पहले पता होता, यानी इवन बिफोर स्टार्टिंग द प्रोजेक्ट, फिर भी क्या चेंजेस आएगा. सी उसमें आपको ये पता है कि सी आप किस तरह सोचोगे, आप सोचोगे ओके आपको पता है कि ओके एक तो ये है कि आई विल गो फॉर द अल्टरनेट प्रोसेस बट माई कॉस्ट विल बी सेव्ड ओनली बाई $1 million एंड फॉर दैट आई हैव टू पे $0.15 million. आपका $0.85 million का शॉर्ट सक्सेस यानी कॉस्ट रिड्यूस हो जाएंगे. तो आपको नहीं 100% सर्टेनिटी तो मिलेगा, लेकिन कितने का मिलेगा $0.85 million का. इफ़ यू आर रिस्क अवर्स काइंड ऑफ पर्सन तो देन यू विल गो फॉर दिस. बट लेट से यू आर रिस्क न्यूट्रल और यू नो यू आर सीकिंग सम रिस्क, फिर आप बोलोगे ओके फर्स्ट स्टेप में मेरा $0.5 million जा रहा है लेकिन उसके सक्सेस के चांस 80% है, बट यू हैव टू गो फॉर थ्री स्टेप्स. सो दिस इज वॉट आई थिंक दिस इज वॉट दे मस्ट हैव रिटन. लेट मी रीड इट. वी नो दैट ए के शुड pursue the alternate process. It was worth doing after successful completion of the step 1 and step 2. Step 1 और step 2 क्या, तो हमने already देख लिया. हमने EMV calculate किया था, तो हमने देखा था when we go for the alternate process after step 3, that EMV is more than step 3 process only. लेकिन आप step 1 के बाद में हो, if you are standing before step 1, so then you will check for the option value. तो see, अभी आपने देखा कि step 3 के end में कितनी option value थी उसकी अल्टरनेट प्रोसेस की, $1 million इंटू 0.2. क्यों? क्योंकि उसकी यूज़ करने की प्रॉबिलिटी कितनी है, केवल 0.2. वाई 0.2? क्योंकि आप कब यूज़ करोगे, जब अल्टरनेट सॉरी स्टेप थ्री रिसर्च स्टेप थ्री ऑफ रिसर्च इज फेलियर. मान लीजिए आप स्टार्टिंग में खड़े हो ओके, तो उसका पे ऑफ उसकी ऑप्शन वैल्यू तो और भी ज़्यादा होगी. आप खुद सोचो ना, डू नॉट गो इन टू कैलकुलेशन. आप उससे स्टार्टिंग में ही सोचो कि स्टेप, क्योंकि स्टेप टू के एंड तक पहुँचने के लिए उसको एटलीस्ट दो बार सक्सेस तो लाना पड़ेगा 0.8 का सक्सेस. दिस मीन्स टोटल सक्सेस कितना हो गया 0.64. यानी स्टेप टू तक पहुंचने की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितना है, 0.64 है ना. 0.8 इंटू 0.8 बोथ आर इंडिपेंडेंट, सो इन दिस इज मोर देन 50% बट नॉट वेरी हाई. सो आप खुद सोचोगे ओके मुझे स्टेप टू के एंड तक पहुंचने की प्रोबेबिलिटी 64% है, सो whether I'm ready to take this much risk or not. Step 2 के बाद यहाँ पे तो आपको पता है इसकी ऑप्शन वैल्यू कितना है अल्टरनेट प्रोसेस का, $200,000. सो स्टेप 2 में तो और भी ज़्यादा होनी चाहिए, और सॉरी स्टेप 1 के एंड में और स्टेप 1 के स्टार्टिंग में तो और भी ज़्यादा होनी चाहिए. एंड हाउ मच ज़्यादा, सो जस्ट सी इट, आई हैव कैलकुलेटेड. Convince yourself that it would be willing to pay up to ये option value है at the beginning of step 2. ये कहाँ से आया, ये number तो clear है आपको right? ये आया step 3 से, 0.2 into 10.6. ये वाला देखिए इसमें क्या हो रहा है, आप assume कर रहे हो कि आपका step 1 is successful and step 2 is failure. So that you are multiplying with 10^6. So इसका यानी step 1 के end पे this will be the option value, step 2 के end पे this will be the option value. So can you see the option value is decreasing when you go from step 3 to step 2, step 2 to 1, and this is, you know, this is how see ये mathematics तो सी आपको अपना को convince करो, ठीक है ना भाई. जो चीज़ बिल्कुल 100% certain है जिसमें आपको $1 million का saving है ही है, sorry $1 million minus 0.15 million उसका saving है ही है, तो उसको जैसे जैसे आप
कोई रिस्की प्रोजेक्ट है उसके बिगनिंग में बता दोगे तो उसका ऑप्शन वैल्यू बढ़ जाएगा। इसी तरह आप उसका भी देख लीजिएगा लास्ट स्टेप का। सो यू अंडरस्टैंड राइट, प्रोसीड विद द, सो एक ही शुड प्रोसीड विद द थ्री स्टेप प्रोजेक्ट एज वेल एज द अल्टरनेट प्रोसेस। सो अल्टरनेट प्रोसेस आपका रिस्क रिड्यूस कर रहा है। सो दिस इज वॉट आई हैव टू से फॉर टूडे। आई अज्यूम यू विल सॉल्व, यू नो वी विल शेयर दिस नोट्स, दिस इज अ पार्ट ऑफ योर स्टडी मटेरियल, यू विल शेयर ऑन द यूट्यूब लिंक। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन जस्ट प्लीज आस्क ऑन द कमेंट्स। आई एम वेरी ओके, यू नो यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन फ्रॉम द मैनेजमेंट ऑप्शन लास्ट 10 ईयर 15 ईयर्स फ्रॉम द पेपर ऑफ 2022, जस्ट राइट इन, आई विल मेक ए वीडियो। एंड इफ देर एनी क्वेश्चन फ्रॉम ओबी फिन अकाउंट यू आर फेसिंग प्रॉब्लम, वी विल डू दैट। एंड प्लीज रिमेंबर दैट ऑन 13th of June वी आर स्टार्टिंग, 13th of June, लेट मी राइट जस्ट, यस दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, 13th of June 2023 वी आर स्टार्टिंग मैनेजमेंट ऑप्शनल जस्ट मिनट कोर्स, मैनेजमेंट ऑप्शनल एट लुकमान IAS फॉर बोथ, यू नो द स्टूडेंट हु आर राइटिंग मेन दिस ईयर एंड बियॉन्ड, ओके 23 and 24। दिस इज टेस्ट सीरीज स्टार्टिंग ऑन 8th of June, विदाउट टेस्ट सीरीज, यू नो टेस्ट सीरीज दिस इज वेरी, आई अश्योर यू नो यू गेट द बेस्ट फीडबैक यू कैन गेट। टेस्ट सीरीज 18th of June ऑल एट लुकमान IAS, दैट्स व्हाट आई हैव टू से। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, एंड वी आर ऑल्सो टीचिंग स्टडीज ऑप्शनल, सी मैनेजमेंट ऑप्शन स्टडीज ऑप्शन इज अ बिग ओवरलैप, सो वी विल टैकलिंग बोथ द क्वेश्चन। सो दिस इज व्हाट आई हैव टू से, थैंक यू।